السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. روزے کے مسائل ہمارے درس کا عنوان تھا، کیونکہ روزہ جو فرض ہے وہ رمضان کے مہینے میں ہے، تو رمضان کے مہینے سے متعلق روزے کے علاوہ دوسری وہ خاص چیزیں، وہ خاص عبادتیں جو رمضان میں انجام دی جاتی ہیں، اس کا بھی مختصر سا تذکرہ یہاں پر کیا جا رہا ہے. سب سے پہلی چیز، جب ماہ مبارک رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے، تو جس طرح سے ہر مہینے کی ابتدا میں چاند دیکھنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی ہے کہ آپ اللہ سے یہ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی یہ آنے والا مہینہ امن و سلامتی کے ساتھ گزار دے، زندگی میں امن و سلامتی ہو اور ایمان و اسلام بھی ہو. اس لیے کہ ایمان کے ساتھ امن ہے، اسلام کے ساتھ سلامتی ہے. زندگی میں ایمان ہوگا، اسلام ہوگا، تو اللہ تبارک و تعالی ہماری زندگی میں امن و سلامتی داخل فرمائے گا. تو اس کی ہمیں دعا سکھائی گئی ہے. جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہلال کو دیکھتے تھے، ہلال کہتے ہیں پہلی تاریخ کے چاند کو، جب پہلی دن چاند طلوع ہوتا ہے ہمیں نظر آتا ہے جو انتہائی باریک ہوتا ہے، تو اس کے دیکھنے کے بعد ہمیں یہ دعا سکھائی گئی ہے، اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامتی والاسلام ربی وربک اللہ ہلال رشد وخیر. الگ الگ روایتوں میں دعا کے بعض الفاظ میں تھوڑا سا فرق ہے. اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام ربی ورب اللہ، یہاں تک بھی دعا ہے. اور امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں ہلال رشد وخیر، یہاں ان کی اس کتاب میں اس کا بھی ذکر ہے. تو اس طرح سے جب چاند نظر آئے تو ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے. اس لیے پڑھنی چاہیے کہ اب رمضان کا مہینہ، عبادتوں والا مہینہ شروع ہو رہا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی ہمارے اسلام کو، ہمارے ایمان کو اچھا بنائے، ہمیں ثابت قدم بنائے، ہمیں امن و سلامتی کے ساتھ یہ ایام گزارنے کی توفیق دے، تاکہ ہم رمضان کے روزے بھی رکھ سکیں اور قیام اللیل کا اہتمام بھی کر سکیں. تو ہمارے پاس باقاعدہ جب رمضان شروع ہوتا ہے تو صبح فجر صادق سے لے کر مغرب تک، سورج کے غروب ہونے تک ہم روزہ رکھتے ہیں. یہ روزے کا مہینہ ہے، فجر سے طلوع فجر سے لے کر غروب شمس تک اس درمیان روزہ رکھا جاتا ہے. اور بعض ایسے علاقے ہیں جہاں پر یہ طلوع فجر اور غروب شمس جس طرح سے ایک عام طریقے سے یہ گردش کرتا ہے، ایسے بعض علاقوں میں نہیں کرتا، بلکہ بعض علاقوں میں چھ چھ مہینے کی رات ہوتی ہے، چھ چھ مہینے کا دن ہوتا ہے،
तो वो इलाके वो ममालिक जहाँ इस तरह की रातें और दिन हो, तो वहाँ रोजे का तरीका क्या है? हमारे पास तो आसान है उसको पहचानना कि तुलुए फज्र से हम रोजा शुरू करते हैं और गुरुबे शम्स पर हमारा रोजा खत्म होता है। अब ये तकरीबन अगर हम घंटे के हिसाब से देखें, तो अगर हम ये समझें कि जैसे अभी 5 बजे या 5:15 बजे अगर हमारे पास तुलुए फज्र हो रही है, तो उधर आगे जाकर तकरीबन 6 बजे या 6:30 बजे करीब करीब में गुरुबे शम्स हो रहा है, यानी 12-13 घंटे का फर्क होता है। 12-13 घंटे रोजे से रहते हैं और बकिया औकात में हम बगैर रोजे के रहते हैं। लेकिन कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर तुलुए फज्र और गुरुबे शम्स इन दोनों के दरमियान में बहुत लंबा फासला होता है। लंबा फासला यानी कितना? 12 से 15 घंटे नहीं, बल्कि पूरे 6 महीने। एक दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन, सूरज अभी तक सर पर ही है, जाता ही नहीं। 6-6 दिन गुजर गए तब भी सूरज मौजूद है, 10 दिन गुजर गए तब भी सूरज है, सूरज मुसलसल सर के ऊपर पड़ा हुआ है, महीना गुजर गया तब भी सूरज मौजूद है, गायब ही नहीं हो रहा है, गुरु भी नहीं हो रहा है वो। महीने खत्म हो गए, 2 महीने हो गए, 3 महीने, 6-6 महीने गुजर, 6 महीने के बाद पता चलता है कि सूरज गुरुब हुआ। यानी सूरज का जो गुरुब होने का अमल है वो 6 महीने के बाद देखते ही हमारे पास रोजाना हम देखते हैं। जब भी शाम का वक्त आता है 6 बजाते हैं, 6:30 बजे होते हैं करीब करीब, उस वक्त में हमको सूरज गुरुब होता हुआ नजर आता है। 12-13 घंटे में सूरज गुरुब होने लगता है। वहां 12-13 घंटे नहीं, 100-100 घंटे गुजर जाते हैं तब भी सूरज गुरुब नहीं होता। तो ऐसे इलाकों में फिर ये रोजा कैसा रखा जाए? कितने घंटे का रोजा रखे? क्या जब तक सूरज गुरुब नहीं होगा तब तक के रोजा नहीं रोजा रखेंगे? तो फिर 6 महीना मुसलसल भूख बगैर खाए पिए रहना पड़ेगा, कोई भी नहीं रह सकता। तो उसके लिए उनका तरीका ये होगा कि उनके उस मुल्क के उस इलाके के करीब में जहां पर सूरज की जो गर्दिश होती है वो आम आदत के मुताबिक होती है, तो उसके वक्त का एतबार करेंगे। जैसे उस मुल्क के करीब में जो भी नया मुल्क, जो भी एक मुल्क रहेगा, वहां पर 12 घंटे, 13 घंटे, 14 घंटे, 15 घंटे, यानी ऐसे चंद घंटों के दरमियान में सूरज गुरुब हो रहा है, तो उस मुल्क के टाइम का एतबार होगा। उस मुल्क में जिस टाइम में सहरी करते हैं उस टाइम में यहाँ सहरी करेंगे, उस मुल्क में जिस टाइम में इफ्तार करते हैं उसी टाइम में यहाँ इफ्तार करेंगे। ये नहीं देखेंगे कि रात हुई या नहीं हुई, दिन हुआ या नहीं हुआ, सूरज तुलू हुआ क्या नहीं हुआ, सूरज गुरुब हुआ क्या नहीं हुआ। इसलिए कि जैसे 6 महीने दिन गुजर रहा है, ऐसे ही 6 महीने तक रात भी होती है। इसके बाद दूसरा मसला हमारे पास कयामुल लैल का है। रोजे के मसाइल हमारे पास तकरीबन गुजर चुके थे, हमने इख्तसार के साथ कुछ मसाइल का जिक्र किया था। इंशाअल्लाह आखिर में अगर किसी के पास सवाल हो तो उसे सवाल का मौका भी दिया जाएगा। कयामुल लैल, कयाम कहते हैं खड़े होने को, लैल कहते हैं रात को। कयामुल लैल का माना होता है रात में खड़े रहना। रात में खड़े रहने का मतलब यहाँ है रात में नमाज पढ़ना, रात में नमाज पढ़ना। तो कयामुल लैल कौन सी नमाज को कहा जाता है? हदीसों में या अरबी किताबों में तकरीबन कदीम जो नाम इस्तेमाल किया गया है कयामुल लैल, वो रात की वो नमाज जिसको या तो हम कभी तरावी कहते हैं, या कभी हम तहज्जुद कहते हैं, या कभी वितर कहते हैं। तहज्जुद भी रात की नमाज है, तरावी भी रात की नमाज है, और वितर भी रात की नमाज है। ये सब रात में पढ़ी जाती है, इसीलिए इसको कयामुल लैल कहा जाता है। अब उसमें तहज्जुद, तरावी और वितर तीन तरह की नमाजें हैं। तरावी कौन सी नमाज को कहा जाता है, तहज्जुद किसको कहते हैं, वितर किसको कहते हैं, थोड़ा सा फर्क हम समझ लेते हैं। सबसे पहली चीज है तहज्जुद। तहज्जुद साल के 12 महीने में रात के वक्त में,
जो नमाज नफिल नमाज पढ़ी जाती है उसे तहज्जुद कहते हैं। और ज्यादातर ये नमाज आधी रात के बाद पढ़ना चाहिए या रात के आखिरी हिस्से में पढ़ना ये ज्यादा बेहतर है। रात के आखिरी हिस्से में यानी फज्र के वक्त से पहले, फज्र का वक्त अभी दाखिल नहीं हुआ, फज्र की अजान का वक्त अभी शुरू नहीं हुआ, उससे पहले ये हमें पढ़ना चाहिए। रात में ईशा पढ़ के हम सो जाएं और फिर सहरी के वक्त में हम बेदार हो जाएं और उस वक्त में हम तहज्जुद पढ़ें। फिर थोड़ी देर के बाद फजर का वक्त शुरू हो जाएगा, फजर की अजान होगी, फिर नमाज हो जाए। तो ये तहज्जुद ये तकरीबन साल के 11 महीने में पढ़ा जाता है। रमजान का जब महीना आता है, रमजान के महीने में बाकायदा ईशा की नमाज के बाद से लेकर फजर के तुलू होने तक इस दरमियान में जो नमाज पढ़ी जाती है इस नमाज को तरावीह कहते हैं। इसका एक नाम उमूमी नाम तो कयामुल लैल है ही, साथ में इसको अलग से तहज्जुद तरावीह भी कहते हैं। जैसे आम दिनों में तहज्जुद पढ़ी जाती है तो तहज्जुद का आम नाम कयामुल लैल है, कयामुल लैल सबका नाम है, उसमें एक उसी में से खास नाम तहज्जुद है जो 11 महीने में पढ़ी जाती है। और वही नमाज जब रमजान के महीने में हम पढ़ते हैं उस नमाज को तरावीह कहा जाता है, हालांकि वो भी कयामुल लैल है, वो भी कयामुल लैल है और तरावीह ये तहज्जुद ही की जगह पर है। जो आम दिनों में तहज्जुद है वही रमजान में तरावीह है। अब तरावी ईशा की बाद से लेकर जैसे हमने कहा कि तुलुए फजर से पहले तक के आप कभी भी पढ़ सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अलग अलग वक्त में पढ़ाया है, रात में भी पढ़ाया, रात के दरमियान में भी पढ़ाया, रात के आखिरी हिस्से में भी पढ़ाया और ये बता दिया कि आप लोगों को जिस वक्त सहूलत हो उस वक्त आप पढ़ सकते हैं। ये अमल करके आपने दिखाया, जिससे हमें ये सबक मिला कि अगर हम ईशा के बाद पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, ताखीर करके जरा आधी रात में पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, और ताखीर करके अगर सहरी के वक्त में या उससे पहले कुछ पढ़ना चाहें तो भी पढ़ सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में ये सब तरीकों पर अलग अलग तरह से अमल हो रहा है। बहुत से लोग ईशा के फौरन बाद पढ़ लेते हैं, बहुत से लोग थोड़ा ताखिर करके पढ़ते हैं, बहुत से लोग सहरी से पहले पढ़ते हैं, बाद मरतबा रमजान की इब्तदाई 20 दिन शुरू में पढ़ते हैं और आखिरी जो अशरा होता है वो सहरी से पहले आखिरी वक्त में पढ़ा जाता है। तो इस तरह से हदीस के तमाम पहलुओं पर इसमें अमल हो जाता है। तो इसको इस नमाज को कहा जाता है तरावी। एक तीसरी नमाज है वित्र, इसका इसको भी कयामुल लैल कहते हैं क्योंकि ये भी रात की नमाज है। तो वित्र, वित्र का माना होता है ताक, वित्र का माना होता है सिंगल, यानी एक है ये वित्र कहेंगे, दो को वित्र नहीं कहा जाएगा, तीन है इसको वित्र कहेंगे, फिर चार को वित्र नहीं कहा जाएगा, पांच है उसको वित्र कहेंगे, एक तीन पांच सात नौ, ये इस तरह से ये जो सिंगल आदत है इसको वित्र कहते हैं। और वित्र की नमाज आप एक भी पढ़ सकते हैं, तीन भी पढ़ सकते हैं, पांच भी पढ़ सकते हैं। आमतौर पर वित्र की नमाज मुसलमान एक और तीन पढ़ते हैं और ज्यादा लोग तीन पढ़ते हैं। एक पढ़ना भी जायज है और तीन पढ़ना भी जायज है, जिस तरह से आपको सहूलत है आप उस तरह से ये नमाज पढ़ सकते हैं। इसकी कुछ तफसील बाद में आएगी इंशाल्लाह। कयामुल लैल जो तहज्जुद है, जो तरावी है रमजान के महीने, आम दिनों में तहज्जुद, रमजान के महीने में तरावी। तो ये जो तरावी है, तरावी या तहज्जुद, क्या इसको जमात के साथ पढ़ा जा सकता है बाजमात? क्योंकि नफिल नमाज है ये, तो क्या नफिल नमाज जमात बनाकर पढ़ सकते हैं? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 महीने तहज्जुद पढ़ा लेकिन आप तन्हा पढ़ते थे। तरावी जब रमजान का महीना आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा इस नमाज को जमात के साथ पढ़ाया था।
जिससे ये साबित होता है कि रमजान के महीने में ये नमाज जमात के साथ पढ़ी जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 23वीं शब को, 25वीं शब को और 27वीं शब को नमाज पढ़ाते हैं और उसके बाद यानी बाकिया दिन नहीं पढ़ाते हैं। आप छोड़ देते हैं, लोग देखते हैं, लोगों की भीड़ बढ़ जाती है और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैं इसलिए छोड़ दिया, इसलिए नहीं आया नमाज पढ़ाने के लिए, बाद में कहीं ऐसा ना हो कि आप लोगों के शौक को देखकर अल्लाह तबारक व तआला इस नमाज को तुम्हारे ऊपर फर्ज ना कर दे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब तक जमाना रहा, इबादतों को सुन्नत बनाना, नफिल बनाना, फर्ज बनाना, जायज करार देना, हराम बनाना, ये जो कवानीन है वो कवानीन नाजिल होते रहते थे। जब आपका इंतकाल हो गया तो अब इसके बाद कानून कवानीन में कोई तब्दीली नहीं आएगी। जो फर्ज करार दे दिया गया अब वो कयामत तक फर्ज रहेगा, जो सुन्नत करार दिया गया वो कयामत तक सुन्नत रहेगा, जो हराम करार दिया गया अब वो कयामत तक हराम ही रहेगा। अब अल्लाह तबारक व तआला अपने निजाम को, अपने कानून को तब्दील नहीं करेगा, लिहाजा अब तरावी के फर्ज होने का खतरा नहीं रहा। इसलिए सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद बाकायदा तरावी को मस्जिद नबवी में जमात के साथ पढ़ाया करते थे और ये सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक चला आ रहा है। तरावी पढ़ने का फायदा क्या है, इससे हमें क्या सवाब मिलता है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन काम रमजान ईमान वहतिसाबा गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़न्बिह। जो शख्स माहे रमजान में क़याम करे, यानी रमजान में रात में तरावीह पढ़े, रात में नमाजें पढ़े, ईमान के साथ और सवाब की नियत करते हुए, इखलास और खुशू खुजू के साथ, सवाब की नियत के साथ, गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़न्बिह, तो उसके साबिका गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। तो तरावी इस तरह से पढ़े, तरावी पर ईमान रहे हमारा, ये नमाज है, नबी की सुन्नत है और बाकायदा इस इबादत से हम अल्लाह तबारक व ताला से सवाब चाहते हैं, खुशू खुजू हो, इखलास हो, इसके साथ अगर क़याम करेगा तो उसके गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। तो खुशू खुजू होना ज़रूरी है, इखलास का होना ज़रूरी है। तरावी में जल्दबाजी, सुपर फास्ट ट्रेन की तरह भागना और अल्फाज को मुंह में खाते रहना, चबाते रहना, बाहर कोई भी लफ्ज वाजे ना होना, रुकू सजदा इंतहाई रफ्तार के साथ करना, इमाम रुकू करके सजदे में चला गया, अभी तक पीछे मुक्तदी आहिस्ता अभी रुकू में ही है, अब वो सजदे से उठ गया, अब ये सजदे की तरफ जा रहा है, वो तशहुद के बाद खड़ा भी हो गया तब तक पता चला कि मुसल्लियान पीछे अभी दूसरे सजदे में ही है। ऐसी रफ्तार कि ना इमाम का तालमेल पीछे मुक्तदियों से है, ना मुक्तदियों को इमाम समझ में आ रहा है कि इमाम आखिर है तो क्या, कहीं जिन तो नहीं है ये, इतनी रफ्तार के साथ नमाजें पढ़ा रहा है, उसके पीछे कहीं जिनों की जमात तो नहीं, हम लोग हैं, तो कोई सुकून नहीं, बस यानी रफ्तार के साथ रुकू सजदे तशहुद फिर सलाम फिर सूरह फातिहा फिर सूरह फातिहा, एक सांस में कब खत्म होती है मालूम भी नहीं पड़ता है, इमाम हाँफने लगता है, ऐसा लगता है कि अभी भागते हुए दौड़ते हुए कहीं से कूदते हुए यहाँ पहुंचा हुआ है, लेकिन सूरह फातिहा मुकम्मल कर लिया, सूरह कब मुकम्मल किया, कौन सी आयत पढ़ा था, कौन से पारे में था, कौन से पारे में कूदते हुए भागा, कहाँ से कहाँ, कौन सी टहनी पर, कुछ समझ में नहीं आता है, और पीछे के लोग माशाल्लाह सर झुकाए खड़े रहते हैं, बस इंतजार करते हैं कि कब वो रुकू करे, कब हम रुकू भागे। रुकू में जैसा झटका लगाते हैं फौरन थोड़ा सा सर उठाते हैं और सीधे जमीन पर गिर पड़ते हैं, ये नमाज की चोरी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से पूछा था, बताइए सबसे बुरा चोर कौन है? तो सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने अलग अलग बातें बताई, तो आपने फरमाया, अल्लज़ी यसरिकु फी सलातिही,
सबसे बुरा चोर वो है जो नमाज में चोरी करता है। अब नमाज में क्या चोरी करेगा? नमाज पढ़ते पढ़ते बाजू वाले के जेब में हाथ डालेगा क्या? बाजू वाले का हाथ पकड़ के घड़ी निकालेगा, कैसे चोरी करेगा नमाज पढ़ते पढ़ते? तो आपने फरमाया कि नमाज की चोरी का मतलब ये है, रुकू सजदा कयाम इत्मीनान से ना करना। जो ये सारे काम इत्मीनान से नहीं करता है वो हकीकत में नमाज का चोर है। तो नमाज के चोरों को अगर हम देखना है, हमें देखना है, तो माहे रमजान में देख सकते हैं कि मुसलमान रमजान के महीने में नमाज की और कुरान की किस तरह से तौहीन करते हैं। 11 महीने में कभी भी ऐसी तौहीन नहीं होती। बड़े बड़े हुफाज, बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े अफराद, ये सब इसमें शामिल होते हैं। इसलिए नमाज का एहतराम करना चाहिए, कुरान का एहतराम करना चाहिए, इबादत ऐसी करनी चाहिए जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया है। भागने की, कूदने की, फुदकने की कोई जरूरत नहीं है। थोड़ा सा पढ़े मगर अच्छा पढ़े, थोड़ा सा पढ़े सुकून से पढ़े, रुकू सुकून से करें, सजदा सुकून से करें, रुकू के बाद सुकून से खड़े रहें ताकि उसके अंदर खुशू पैदा हो जाए, दिल लगे। झटके मारना योगा करना नहीं है कि उससे किसी तरह से बस छुटकारा पाके भाग जाना है बाजारों में और वहां सुकून से बैठ जाना है। तो नबी फरमाते सवाब कब मिलता है इसका? मन काम रमजान ईमान वहतिसाबा गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बी। इतना बड़ा एहसास है, इतनी बड़ी कामयाबी है, इतना बड़ा इनाम है अल्लाह तबारक व तआला का कि तरावी पढ़ने पर साबिका गुना माफ कर रहा है। लेकिन किस कैसे माफ करेगा वो? ईमानन वहतिसाबा, जब वो तरावी हम खुशू खुजू के साथ, इखलास के साथ पढ़ेंगे। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम को तरावी खुशू खुजू के साथ, इत्मीनान के साथ, नबी की सुन्नत की पैरवी करते हुए पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। इसके बाद तरावी किन लोगों के लिए है? क्या तरावी सिर्फ मर्दों के लिए है या तरावी औरतें भी पढ़ सकती हैं? तो तरावी की नमाज जिस तरह से मर्द पढ़ते हैं ऐसे ही तरावी की नमाज औरतें भी पढ़ेंगी। औरतों के पढ़ने का रिवाज, उसका तरीका क्या अभी ये बाज लोगों ने, सलफियों ने शुरू किया हुआ है या सऊदी अरब से आया है या नबी के जमाने से आया है? लोगों को शुभा रहता है, लोग समझते हैं कि ये जो रफुल यदेन करने वाले लोग हैं इन्होंने औरतों की नमाजें शुरू कर दी, ये अभी सऊदी अरब जो हुकूमत आई है इन्होंने औरतों की नमाजें शुरू कर दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अबू जर रजी अल्लाह ताला अन्हु गवाही देते हैं। एक सहाबी रसूल है अबू जर रजी अल्लाह ताला, वो गवाही देते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में आए, अपनी बीवियों को, अपनी औरतों को और इस तरह से लोगों को आपने मस्जिद में जमा किया। आपने लोगों को भी जमा किया यानी सहाबा को भी जमा किया, अपने घर के लोगों को भी जमा किया, अपनी औरतों को भी जमा किया और वहां पर आपने बाकायदा बाजमात नमाज पढ़ाई है। तो औरतों का मस्जिद नबी में आकर नबी के पीछे नमाज पढ़ना ये नबी के जमाने से है। ये आज 2021, 2020, 2000 यहां से नहीं है। जैसा कि बाज लोग समझते कि फलाने शुरू किया, फलाने शुरू किया, ये तो नबी ने शुरू किया है। औरतें जो नमाज पढ़ने के लिए जाया करती थी वो आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा होती थी, वो उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा होती थी, वो फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा होती थी। इस तरह से उम्महातुल मोमिनीन और सहाबा की बीवियां, सहाबा की बेटियां, सहाबियात रजी अल्लाह ताला अन्हुन्ना, वो औरतें मस्जिद नबी के अंदर नमाजें जाकर पढ़ा करती थी। तो उस जमाने से औरतों का मस्जिद में जाने जाना शुरू हुआ है और वहीं से
जहां से हमारा दीन बना, जहां से इस्लाम के निजाम कवानीन बने, वहीं से ये भी बना हुआ है। ये 1000-2000 या 100-200 या 50 साल पहले की बातें नहीं है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जैसा कि यहाँ पर रिवायत है, आप देख रहे हैं, जमा अहलहु व निसाअहु व नास, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तीसरे दिन नमाज पढ़ाने के लिए आए तो वहां काफी ज्यादा भीड़ थी, काफी ज्यादा भीड़ थी, मर्द भी थे यानी सहाबा, और फिर औरतें भी थी यानी सहाबा की बीवियां, बेटियां, माएं, बहने, नबी के घर वाले भी थे, यानी आपकी बीवियां, आपकी बेटियां, वो भी मस्जिद में मौजूद थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें नमाज पढ़ाई थी। अगर औरतों को अलग से किसी एक जगह नमाज पढ़ाने का मौका मिले तो ऐसा भी किया जा सकता है, जैसा कि उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने जमाने में सुलेमान बिन अबी हतमा को इमाम बनाया था, और अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अरफ़ाज़ा सक़फ़ी को इमाम बनाया था। तो इस तरह से उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी औरतों का इमाम बनाया है और अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने भी बनाया। तो मर्दों का पढ़ना तो साबित है ही, ऐसे ही औरतों का तरावी जमात के साथ पढ़ना, इसका भी सबूत मौजूद है। लिहाजा सबको ये नमाज पढ़ना चाहिए, इसका एहतमाम करना चाहिए। उसका फायदा क्या होगा? गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बी, साबिका गुना माफ कर दिए जाएंगे। अब तरावी पढ़ना है तो तरावी की कितनी रकातें पढ़ेंगे, ये बहुत बड़ा मसला है। तरावी की रकात के बारे में खासतौर पर हिंदुस्तान में बड़ी जंगें होती हैं, लोग कैसे कैसे एक दूसरे के खिलाफ जुबानों का इस्तेमाल करते हैं। तो कम से कम एक मुसलमान को इस बात की कोशिश करना चाहिए कि माहे रमजान में अपनी जुबान की हिफाजत करें, माह रमज़ान में अपनी ज़ुबान की हिफाजत करें। मुसलमानों को रमज़ान के महीने में गालियां देना, ताने देना, धमकियां देना, चैलेंज करना, ये सब इंतहाई बुरा और हराम काम है। ऐसे कामों से इस महीने के अंदर अपने आप को बचाना चाहिए। कोई शख्स 8 रकात पढ़ता है, कोई 20 पढ़ता है तो ठीक है, ठीक है, पढ़ रहा है, तो 8 वाले ना 20 वालों को गालियां दें, ना 20 वाले 8 वालों को गालियां दें। कम से कम नमाज पढ़ तो रहे बेचारे, ये पढ़ रहे हैं, वो पढ़ रहे हैं। उलमा का इसमें इख्तलाफ है कि 8 8 ही पढ़ना चाहिए, 2 सुन्नत है, या 8 से ज्यादा भी हम पढ़ सकते हैं। तो बाद उलमा ने कहा 8 से ज्यादा भी नफिल नमाज है, ज्यादा भी पढ़ सकते हैं। तो इस हैसियत से कम मुसलमानों को इस मसले में इख्तलाफ करके झगड़े का जरिया, तासुब का जरिया, दुश्मनी का जरिया नहीं बनाना चाहिए। तो सवाल ये पैदा होता है कि आखिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरावी की जो नमाज पढ़ाई थी 3 दिन, कितनी रकात पढ़ाई थी? तो तरावी की नमाज से मुतालिक तकरीबन मुहद्दिसीन जब भी तरावी का यानी क़यामुल लैल, रमज़ान के क़यामुल लैल का जिक्र करते हैं, तो सही बुखारी की आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत लाते हैं। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत क्या है? मा कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़ीद फी रमज़ान वला फी गैरिही अला 11 रकअतन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान और गैर रमज़ान में 11 रकातों से ज़्यादा नहीं पढ़ा करते थे। तकरीबन मुहद्दिसीन जब भी क़यामुल लैल का जिक्र करते हैं, तरावी का जिक्र करते हैं, तो इसी हदीस को बयान करते हैं। यह हदीस मुत्तफ़क अलैह हदीस है और इंतहाई मुतमद हदीस है। इस हदीस के पेश नज़र हम ये समझ सकते हैं कि ये 11 रकात नबी रमज़ान के महीने में पढ़ा करते थे। जो 3 दिन आपने नमाज पढ़ाई है वो कितनी रकातें थी? वो 11 रकातें थी। आप खुद भी 11 पढ़ते थे और आपने 3 दिन सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम को भी 11 पढ़ाया था। बाद रिवायतों में जहां पर 20 का जिक्र आता है, वो रिवायतें सनद के हिसाब से
ज़ईफ़ हैं। और ये आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की जो रिवायत है, ये सनद के हिसाब से तमाम रिवायतों में तरावी की जितनी हदीसें आती हैं उन तमाम हदीसों में ये हदीस सबसे ज्यादा कवी है। और उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में भी, जिसका वाकया मशहूर है कि उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद में गए तो आपने देखा कि लोग अलग अलग जमातें बनाकर पढ़ रहे हैं। चंद लोग यहाँ जमात बनाकर पढ़ रहे हैं, चंद वहां पढ़ रहे हैं, चंद यहाँ पढ़ रहे हैं। तो आपने लोगों से कहा कि क्या मैं तुम्हें एक इमाम के पीछे जमा न कर दूं? तो फिर उसके बाद आपने बाकायदा उबई बिन काब और तमीम दारी इन दोनों को उन लोगों का इमाम बना दिया। और मुअत्ता इमाम मालिक में है कि बाकायदा ये दोनों उबई बिन काब और तमीम दारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा लोगों को रमजान में 11 रकातें पढ़ाया करते थे। जब ये नमाज की शुरुआत इस तरह से जमात बनाकर होती है, उबै बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पढ़ाते हैं, तमीम दारी पढ़ाते हैं, तो वहां पर बाकायदा उमर फारूक के दौर में 11 रकातें पढ़ाई गई थी। तो ऐसी सूरत में अब जब फिर 20 रकात का सिलसिला ये कहाँ से शुरू हुआ, कब से लोगों ने ये 20 रकातें बनाई? जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8-11 पढ़ी थी, उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में 11 पढ़ी गई थी, तो 20 का तस्किरा कहाँ से आया? तो मुअत्ता इमाम मालिक में ही 20 रकात का भी जिक्र है, लेकिन वो रिवायत दुरुस्त नहीं है। और बाकायदा इसमें कई उलमा के अकवाल हैं। उसमें हिदाया एक मशहूर किताब है हनफी मजहब की, उसके शारे हैं इब्नुल हम्माम रहिमहुल्ला, जिन्होंने हिदाया की एक शरह लिखी है फतहुल कदीर के नाम से। उस किताब में उन्होंने तरावी का जिक्र किया है। हनफी मजहब के बहुत कदीम और बहुत पुराने अच्छे आलिम माने जाते हैं। तो उन्होंने जहाँ तरावी का जिक्र किया है कि तरावी नबी ने कितनी रकात पढ़ी थी, तो आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की हदीस को दलील बनाया, जिसमें वो कहती हैं कि 11 रकात से ज्यादा आपने नहीं पढ़ा था। तो फिर वो आगे लिखते हैं कि 11 रकात नबी की सुन्नत है, और उसके बाद जो ऊपर हम पढ़ते हैं, यानी 11 रकात वितर के साथ, यानी तरावी समझिए 8 रकात हो रही है और 3 रकात वितर, अब उसके बाद जो 8 रकात के बाद जो 12 रकातें ऊपर पढ़ी जा रही हैं 20 रकात, उसके बारे में वो फरमाते हैं कि ये नफिल है, इजाफी है। नबी की सुन्नत 8 है और 12 नफिल है। तो इस तरह से अगर हम एक मशहूर हनफी आलिम के इस बात पर गौर करें तो हमें अंदाजा होगा कि बाकायदा उनका इस बात का एतराफ है कि नबी की सुन्नत 8 है, 12 रकात नफिल है। लिहाजा अगर कोई शख्स सुन्नत के बाद भी नफिल समझकर कुछ जायद रकातें ऊपर पढ़ना चाहता है या पढ़ता है, तो हम उसे गलत नहीं कहेंगे, लेकिन सुन्नत पर अमल करना यही ज्यादा अफजल है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरीके पर अमल किया करते थे, और सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम का भी यही तरीका था। अब लोग 8 को गलत बताकर 20 को सही बताने की कोशिश करते हैं, यानी उल्टी उल्टी गंगा बहाते हैं। जो नबी की सुन्नत थी उसको गलत कहते हैं, और उनके इमाम ने जो कहा है कि 12 नफिल है, 20 ऊपर के 12 नफिल हैं, तो वो कहते हैं कि 20 ही सुन्नत है। तो 20 को सुन्नत बताने के लिए बाकायदा मक्का मदीना की हरमैन की जो तरावी है वहां से दलीलें देते हैं। देखो, अगर 20 गलत होती तो काबे में 20 क्यों पढ़ी जाती, मस्जिद नबी के अंदर आज 20 क्यों पढ़ी जाती? उनसे जब पूछा जाता है कि मक्के में मदीना में 20 पढ़ी जाती है, आप मानते हो, है ना, लेकिन मक्का मदीना के इमामों के पीछे नमाज पढ़ने को आप गलत बताते हो,
अपने लोगों से कहते हो ये काबे के इमामों के पीछे नमाज मत पढ़ना, क्योंकि काबे के इमाम हमारे मजहब के नहीं है। तब आप वहां के 20 रकात को दलील बना रहे हो अपने दीन के लिए, मजहब के लिए, और वहां के इमामों के पीछे बाकायदा नमाज पढ़ने से भागते हो। जुमा की नमाजें तक वहां के इमामों के पीछे नहीं पढ़ते, अपने अपने घरों में पढ़ लेते हैं। हज के मौसम में हज करने यहाँ से जाते हैं, काबे के इमाम के पीछे नमाज नहीं पढ़ते, मस्जिद नबी के इमाम के पीछे नमाज नहीं पढ़ते। न 1 लाख का सवाब मिलता है, न 1,000 का सवाब मिलता है, अपने घरों में अकेले जमातें बनाकर पढ़ते। ये वहाबी लोग हैं और हमारा मसलक अलग है, हमारा इमाम का मसलक अलग है। तो फिर ऐसी सूरत में जिन इमामों को तुम इमाम ही नहीं मानते, जिन इमामों के पीछे नमाज पढ़ने को जायज ही नहीं समझते, फिर उन इमाम के बारे में कह रहे हैं कि वो भी पढ़ा रहे हैं, उनकी दलील दे रहे हैं। और फिर वहाँ के इमाम रफुलदेन भी करते हैं, आमीन भी बोलते हैं, नमाज के बाद वहाँ इज्तमाई दुआ नहीं होती, ये सब चीज़ें भुला देते हैं। नमाज के बाद इज्तमाई दुआ पर इतनी सख्ती करते हैं कि उसके बगैर नमाज ख़त्म करते ही नहीं हैं। मक्का मदीना में नमाज के बाद इज्तमाई दुआ नहीं होती, वहाँ के इमाम रफुलदेन करते हैं, ये रफुलदेन करने वालों को गालियाँ देते हैं, मारते हैं। वहाँ के इमाम जोर से आमीन बोलते हैं, ये अपने इलाके में अपने इलाके के मस्जिद में जोर से आमीन बोलने वाले को मस्जिद से बाहर भगा देते हैं। तो कैसे उनको दलील बनाएंगे? दलील बनाइए हदीस से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से। इसी तरह से वितर की नमाज का जो तरीका मक्का मदीना में है, जैसे वहाँ के इमाम वितर पढ़ाते हैं, यहाँ बिल्कुल उसके खिलाफ पढ़ाते हैं। तो फिर ऐसी सूरत में हर मक्का मदीना के 20 की तरावी इनका दलील बनाना ये गलत है। दलील नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जैसा कि कदीम हनफी उलमा ने आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा की हदीस को दलील बनाया है, ऐसे ही हदीस को दलील बनाए तो हमें अंदाजा होगा कि 8 रकात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, उसके ऊपर जो नमाज पढ़ी जा रही है वो नफिल है। अगर सुन्नत पर ही इक्तफा करेंगे, उतने पे ही बस करेंगे तो ये ज़्यादा बेहतर है, और अगर कभी इजाफा कर लिया, कुछ जायद पढ़ लिया, 8 के बाद 2 पढ़ लिया, 8 के बाद 4 पढ़ लिया, 8 के बाद 6 पढ़ लिया, 8 के बाद 20 पढ़ लिया, 8 के बाद 50 पढ़ लिया, तो भी कोई हर्ज नहीं है। वो नफिल है, इजाफी नफिल की शक्ल में हम कितनी भी रकातें 2-2 रकात करके पढ़ सकते हैं। क्या आप रमजान में कुरान देखकर तरावी पढ़ा सकते हैं? हमारे पास रमजान में कुरान खत्म करने का एक तरीका मौजूद है। बाद जगहों पर कुरान खत्म करते हैं, बाद जगह नहीं करते हैं। जैसे मस्जिद के मुसल्लियान मिलकर इत्तेफाक करते हैं, वो अपनी सहूलत के हिसाब से ये काम अंजाम देते हैं, और दोनों तरीके सही हैं। कोई ख़त्म करना चाहे इत्मीनान के साथ, सुकून के साथ पढ़ाते हुए, तो भी कोई हर्ज नहीं है, और कोई ख़त्म न करना चाहे, कम पढ़ना चाहे, तो भी कोई हर्ज नहीं है। लेकिन ख़त्म करने वाले कुरान को इत्मीनान से पढ़ना ज़रूरी है, वरना तकरीबन आप ये कह सकते हैं कि 90% वो लोग जो कुरान ख़त्म करते हैं वो इंतहाई तेज़ तर्रारी के साथ पढ़ते हैं, रुकू सजदे को मुकम्मल बर्बाद कर देते हैं, मुसलमानों की नमाजें तबाह करते हैं, मुसलमानों की वो नमाजें कबूल ही नहीं होती। लिहाजा उन्हें चाहिए कि जो लोग कुरान ख़त्म करना चाह रहे हैं वो 1 पारा पढ़ें, सवा पढ़ें, देर पढ़ाएं, कुछ भी पढ़ाएं, मगर सुकून से, इत्मीनान के साथ। तो कुरान देखकर भी पढ़ा जा सकता है। अगर किसी शख्स को रात में देर तक लंबी लंबी सूरतें पढ़ना है, लंबा क़याम करना है, देर तक नमाज पढ़ना है, तो कुरान हाथ में लेकर भी पढ़ाया जा सकता है। अगर हाफिज है तो ज़रूरत नहीं है, फिर भी हाफिज में कहीं गलतियां हो रही हैं तो वो फौरन गलती को देख सकता है। अगर हाफिज नहीं है तो मुकम्मल तौर पर भी वो कुरान को देखकर पढ़ा सकता है। इसके बाद वितर। वितर की नमाज ये सुन्नतें मुअक्कदा है। वितर की नमाज 1, 3, 5 वगैरह पढ़ी जा सकती है, 1 रकात भी वितर पढ़ सकते हैं। और अगर 3 रकात पढ़ना है तो ऐसी सूरत में उसके 2 तरीके हैं। या तो 1 रकात 2 रकात पढ़ने के बाद 3री रकात पर तशहुद करेंगे,
पहली रकात पढ़ेंगे खड़े हो जाएंगे, दूसरी रकात पढ़ेंगे सीधे खड़े हो जाएंगे, तीसरी रकात पढ़ेंगे फिर बैठेंगे, यानी तीन रकात के आखिर में तशहुद हो रहा है, एक ही तशहुद। एक तरीका ये है। दूसरा तरीका है कि पहली रकात पढ़ेंगे खड़े हो जाएंगे, दूसरी रकात पढ़ेंगे बैठ जाएंगे, तशहुद मुकम्मल करके सलाम फेर देंगे, सलाम फेर के फिर खड़े हो जाएंगे। दो मुकम्मल हो गई सलाम के साथ। अब खड़े हो जाएंगे, अब खड़े होकर एक रकात पढ़ेंगे और फिर सजदे के बाद बैठ जाएंगे, तशहुद पढ़ के फिर सलाम फेरेंगे। यानी दो रकात पर तशहुद करके सलाम फेरा गया और फिर तीसरे रकात को अलग से एक रकात पढ़कर तशहुद पढ़ के फिर सलाम फेर दिया गया। इस तरह से ये तीन रकातें होगी। तीन रकातें वितर की ऐसे नहीं पढ़ी जाएगी जैसे मगरिब पढ़ते हैं, यानी आधा तशहुद करके खड़े होना और फिर तीसरी रकात करना। मगरिब का तरीका अलग है, वितर का तीन रकात का तरीका अलग है। तो वितर में जो हम दुआ पढ़ते हैं, ये दुआ कब पढ़ी जाएगी, इसको हम कुनूत का कहते हैं, कुनूत वितर। ये दुआ कब पढ़ेंगे, या तो ये रुकू से पहले या रुकू के बाद, दोनों तरीके जायज हैं। रुकू से पहले भी पढ़ सकते हैं, जैसे ही हमारी किरात खत्म हो जाए हम सीधे हाथ उठाएंगे, दोनों हाथ जिस तरह दुआ के लिए उठाते हैं, और फिर उसके बाद अल्लाहुम्मा हदिनी फी मन हदैत पूरी दुआ पढ़ेंगे, या फिर रुकू में चले जाएंगे, रुकू से उठने के बाद सुब्हानल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द हमदन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी इतना पढ़ेंगे, और फिर दोनों हाथ दुआ के लिए उठाएंगे अल्लाहुम्मा हदिनी फी मन हदैत पढ़ेंगे, और फिर सजदे में चले जाएंगे। इस तरह से ये कुनूते वितर पढ़ेंगे। वितर की जो तीन रकातें होती हैं, पहली रकात में सब्ह इस्मा रब्बिकल आला, दूसरी रकात में सूरह काफिरून, और तीसरी रकात में सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद, ये सूरह पढ़ना चाहिए। इसके अलावा भी और कोई भी दुआ पढ़ना चाहे, कोई भी करत पढ़ना करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। एतकाफ तकरीबन ये आखिर से पहला मसला है एतकाफ का। एतकाफ कहते हैं मस्जिद के अंदर चंद दिनों के लिए दुनिया के कामों से कट कर बैठ जाना, अल्लाह की इबादत करने की नीयत से। नमाजें पढ़ेंगे, कुरान की तिलावत करेंगे, जिक्र अस्कार करेंगे, दुआएं पढ़ेंगे, दुआएं करेंगे, इन कामों के लिए चंद दिन खास कर लें और मस्जिद में बैठ जाएं। और जब तक के हम जब शुरू करते हैं इख्तिताम तक दरमियान में हम मस्जिद से बाहर अपने घर के कामकाज के लिए नहीं निकलेंगे। ये एतकाफ है, और एतकाफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। एतकाफ सिर्फ और सिर्फ मस्जिद में होता है, एतकाफ घरों में नहीं होता। ना मर्द के लिए घर में एतकाफ होगा, ना औरत के लिए घर में एतकाफ होगा। एतकाफ की जगह सिर्फ मस्जिद है। वला तुबाशिरूहुन्ना वअंतुम आकिफून फिल मसाजिद। अब सवाल ये पैदा होता है कि मस्जिद में मर्द तो एतकाफ करेंगे, क्या औरतें भी मस्जिद में एतकाफ करेंगी, ये तरीका कहाँ से आया? तो हम कहेंगे ये तरीका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से आया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में एतकाफ करते थे, और वहीं पर आपकी बीवियां भी अज़वाजे मुतहरात भी एतकाफ किया करती थी। नबी की बीवियां मस्जिद नबवी में एतकाफ किया करती थी। तो इस तरह से बाकायदा औरतें भी मस्जिद के अंदर एतकाफ करती थी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खास तौर पर रमजान के आखिरी अशरे में एतकाफ करते थे, और जिस वक्त आपका इंतकाल हुआ था उस वक्त आपने रमजान के 20 दिनों का एतकाफ किया था। तो एतकाफ के सिलसिले में अल्लाह इब्न तैमिया रहमतुल्लाह वगैरह फरमाते हैं कि एतकाफ में अगर कोई शख्स एक दिन का एतकाफ करना चाहे, दो दिन का एतकाफ करना चाहे, या उससे ज्यादा दिन का एहतिकाफ करना चाहे कर सकता है। कोई आखिरी 10 दिन का एहतिकाफ करना चाहे तो भी कर सकता है, 20 दिन का करना चाहे तो भी कर सकता है, पूरे महीने का करना चाहे
तो पूरे महीने का भी एहतिकाफ किया जा सकता है, लेकिन एहतिकाफ मस्जिद में होगा। कौन सी मस्जिद में होगा? उन मसाजिद में एहतिकाफ होगा जहां पर जुमा की नमाजें अदा की जाती हैं। इसलिए कि अगर ऐसी मस्जिद में एहतिकाफ हो जहां जुमा की नमाज अदा नहीं की जाती, फिर ये मुतकिफ जुमा की नमाज कहाँ पढ़ेंगे? इनको जुमा की नमाज पढ़ने के लिए फिर किसी और दूर की मस्जिद में जाना पड़ेगा। इसलिए एहतिकाफ के लिए उन मसाजिद का अहतमाम किया जाएगा जहां पर बाकायदा जुमा की नमाज भी पढ़ी जाती है। अगर कोई ऐसा आदमी है जो बड़ी उम्र का है या कोई खातून बड़ी उम्र की है और रोजा रखने की ताकत नहीं है, वो चाहते हैं कि मस्जिद में एहतिकाफ करें, दुआएं करते बैठे मस्जिद के अंदर, तो क्या वो बगैर रोजे के मस्जिद में एहतिकाफ कर सकती हैं या एहतिकाफ के लिए रोजा शर्त है? तो एहतिकाफ करने वाले के लिए रोजा शर्त नहीं है। एहतिकाफ अलग इबादत है, रोजा अलग इबादत है। रोजा तो रखना है, लेकिन एहतिकाफ अगर कोई कर रहा है और वो रोजा रख सकता है तो रोजा रखे, रोजा नहीं रख सकता है तो अपनी तरफ से रोजाना एक मिस्किन को फिदिया दे। या कोई आदमी बीमार है, रोजा रखने की ताकत नहीं है, उसने नियत कर लिया कि जितने मेरे रोजे छूट रहे हैं मैं इसको रमजान के बाद सेहत याब हो जाने के बाद अदा कर दूंगा, लेकिन साथ में वो ये चाहता है कि बीमारी में घर में बैठे ही रहना है तो यहाँ बैठने के बजाय मस्जिद में हम बैठे एहतिकाफ की नियत कर लें और वहीं पर दुआएं करते रहें, सारी दुनिया से कटकर अल्लाह की इबादत करें, तो फिर वो एहतिकाफ करेगा और रोजे की उसे कोई जरूरत नहीं है, रोजा बाद में कजा कर ले। आखिरी चीज है सदकतुल फित्र। रमजान के आखिर में सदकतुल फित्र अदा किया जाता है। सदकतुल फित्र का जो फायदा है वो क्या है? सदकतुल फित्र है तुहमतुल लिल मसाकीन व तुहरतुल लिसाइम, तुहरतुल लिसाइम व तुहमतुल लिल मसाकीन। सदके फित्र का एक फायदा ये है कि अब रमजान भर में जो हमसे कोताहियां हुई हैं, गलतियां हुई हैं, इस सदकतुल फित्र के जरिए अल्लाह तबारक व तआला हमारी उन कोताहियों को माफ कर दे। और दूसरी चीज सदकतुल फित्र यानी फितरा, जिसको हम कहते हैं आम जुबान में फितरा देना, ये फितरा ये हकीकत में लोगों के पेट भरने का एक जरिया है। गुरबा फुकरा मसाकीन को खाने पीने का एक सामान मिल जाता है। सदके फितर यानी फितरा कौन अदा करेगा? किन लोगों पर फितरा वाजिब है? आदमी हो, औरत हो, छोटा हो, बड़ा हो, आजाद हो, गुलाम हो, कोई भी हो, हर एक के ऊपर फितरा वाजिब है। सबको फितरा देना है। फितरे के लिए वो साहिब निसाब होना जरूरी नहीं है। साहिब निसाब होना जकात के लिए है। वो कहते हैं ना कि जकात का जब साहिब निसाब होगा तब फितरा अदा करेंगे, ऐसा नहीं है, वो जकात के लिए है। फितरा देने के लिए साहिब निसाब का होना जरूरी नहीं है। कमतर से कमतर आदमी भी है, वो इतना अपनी तरफ से फितरा अदा करके फिर भी खाने पीने का सामान रख सकता है तो वो फितरा दे दे, वो फितरा अदा करे। छोटे छोटे बच्चों की जानिब से भी अदा करे, घर की औरतों की जानिब से भी अदा करे। कितना देना है? तकरीबन एक शख्स की जानिब से 2.5 किलो के करीब करीब। तो इस तरह से अगर 2 लोग हैं तो 5 किलो, 4 लोग हैं 10 किलो, इस तरह से जो मोहताज हैं, जो फकरा मसाकीन हैं, हमारे अपने महल्ले में, हमारे करीब में, हमारे रिश्तेदारों में हम देखेंगे कौन मोहताज है, उनको देंगे। हम चौराहों पर जाकर, इधर भीड़ में जाकर, बागों में जाकर, ऐसी जगह जाकर फितरा तकसीम नहीं करते रहेंगे। पता नहीं वहां पर कैसे कैसे लोग आते हैं मांगने वाले, वो मुस्तहिक भी होते हैं नहीं भी होते हमें अंदाजा नहीं होता। हमारे महल्ले में, हमारे रिश्तेदारों में, हमारे पहचान के जो लोग होते हैं उन लोगों में हम फितरा अदा करेंगे उनको, क्योंकि हमें पता होता है उनके घर के हालात क्या है, उनके बच्चों के हालात क्या है, उनकी कमाई कैसी है, वो हम जानते हैं। वो सिग्नलों पर खड़े रहने वाले कौन है, कहाँ के हैं, घर कहाँ है, कितना कमाते हैं, कितनी उनके पास दौलत है, हमें पता ही नहीं। हम ये भी नहीं जानते कि वो फितरे के मुस्तहिक हैं या नहीं है। वरना ऐसा भी होता है कि मांगने वाले देने वाले से मालदार भी होते हैं,
उनके पास भी करोड़ों की दौलतें होती हैं, फिर भी मांगना एक तिजारत बन गया, धंधा बना हुआ है। इसलिए हम ऐसे लोगों तक पहुंचाए फितरा जो हकीकत में मुस्तहिक हैं। ऐसा न हो कि हमारे पड़ोसी परेशान हाल हैं और हम चौराहों पर खड़े रहकर इस तरह सामान तकसीम कर रहे हैं, सेल्फियां ले रहे हैं, व्हाट्सएप फेसबुक पे अपलोड करते चले जा रहे हैं और पता चला कि पड़ोसी भूखा मर रहा है, पड़ोस में लोगों के पास खाने के लिए कोई चीज नहीं है, ये इसका ढंढोरा पूरे शहर के अंदर पीटा जा रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए। इबादत है, ये इबादत है, इबादत की तरह हम इखलास के साथ काम करेंगे और अपना हलाल कमाया हुआ, मेहनत और पसीने का कमाया हुआ माल सही जगह मुस्तहिक तक भूखे के पेट में दाखिल हो, उस तरह की हम कोशिश करेंगे। सदका फित्र अदा कब किया जाएगा? सदका फित्र ईद का चांद देखने से पहले, एक दिन पहले, दो दिन पहले भी अदा कर सकते हैं। आखिरी जो उसका वक्त है वो है नमाज से पहले का। नमाज के बाद सदका फित्र अदा नहीं किया जा सकता। बहुत से लोग सदकतुल फित्र निकाल के रखते हैं और नमाज के बाद जब घरों में लोग आते हैं, फितरा दीजिए मांगने वाले, तब फितरा निकालते हैं। वो समझते हैं कि हमने फितरा निकाल दिया, ये फितरा अदा नहीं हुआ, ये आम सदका हो गया। लेकिन रमजान का जो फितरा होता है वो ये फितरा नहीं होगा, अदा नहीं होगा, उनके ऊपर कर्जा बाकी रह जाएगा। फितरा मुकम्मल तौर पर नमाज से पहले अदा कर देना है, दे देना है। तो नमाज से पहले, एक दिन पहले तक भी दे सकते हैं, दो दिन पहले भी दे सकते हैं, यानी 28वें रमजान से भी आप सदकतुल फित्र लोगों में तकसीम कर सकते हैं। बस ये चंद मसाइल थे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को माह रमजान अच्छी तरह से गुजारने की तौफीक अता फरमाए। रमजान के महीने में कसरत से इखलास के साथ अल्लाह की इबादत करने और दुनिया की तमाम कौमों के लिए और दुनिया के तमाम मुसलमानों के लिए अमन सलामती की दुआ करने की तौफीक दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक दो मिनट अगर किसी के पास कोई सवाल हो तो सवाल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख, मेरा ये क्वेश्चन था कि एतकाफ में, जैसे कि हमारे एरिया में मस्जिद गर्ल्स के लिए नहीं बनाई जाती है, कि उनके लिए अलग इंतजाम किया जाए, तो वो घर में एतकाफ कर सकती हैं? अगर किसी इलाके में, किसी शहर में, घर के करीब में ऐसी मस्जिदें हैं जहां पर औरतों का इंतजाम नहीं होता है, तो अगर इन औरतों के लिए मुमकिन है कि दूर की मस्जिद में जाकर एतकाफ करें तो चले जाएं, अगर मुमकिन नहीं है दूर जाना भी तो फिर उनके लिए एतकाफ भी नहीं है। एतकाफ सुन्नत है, मसनून है, मुस्तहब है, ये वाजिब नहीं है, फर्ज नहीं है। अगर आसानी है तो एतकाफ करें, आसानी नहीं है, सहूलत नहीं है, तो एतकाफ करने की भी कोई जरूरत नहीं है। जी अस्सलाम वालेकुम। बोलिए जी शेख, मेरा सवाल था जी, वो जो सदका फितर देने का रहता है मौलाना जी, वो हमारे यहाँ तो कोई ऐसे मिस्कीन वगैरह है नहीं, जैसे कि हम जो एरिया में रहते हैं वैसे है नहीं जी। क्या यतीम बच्चों के मदरसे को इस तरह से फितरा दे सकते हैं क्या? यतीम बच्चे के मदरसों में भी दे सकते हैं आप, है ना, लेकिन वक्त है, उस वक्त में आपने अदा कर देना है उनको। जी जी। और वैसे भी तलाश करना है, आपके महल्ले में ना हो, कोई हो, कोई जरूर नहीं है, दूसरे महल्ले में भी हो सकते हैं, आप तलाश करें, मालूम करें। इसलिए कि बहुत से मुसलमान ऐसे हैं जो इंतहाई गरीबी की जिंदगी गुजारते हैं मगर किसी के सामने हाथ नहीं फैलाते हैं। जी, वो जी, वैसे ही परेशान रहते हैं, बच्चे उनके बचपन से ही इधर उधर काम में लग जाते हैं, वो पढ़ाई नहीं करवाते उनसे, वो और काम कोई इस तरह से कोई आगे नहीं बढ़ा पाते हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि हम बहरहाल जैसे भी रहेंगे हम किसी के सामने हाथ नहीं फैलाएंगे। तो ऐसे लोगों को तलाश करना, इससे हमको दिली सुकून होगा और हमें इत्मीनान होगा कि वाकई हमने एक घर को बसा दिया है, हम एक जो हकदार इंसान है वहां तक के अपना पैसा पहुंचाया है। वाकई उसे आपको दुआ भी मिलेगी, ऐसे मुस्तहिक तक हम पहुंचाएंगे ये भी दुआ मिलेगी। तो माल देना है तो माल देने का मतलब ये नहीं है
कि बस गिराते चले जाए, चाहे चाहे गिर जाए, मेरी थैली से खाली हो जाना चाहिए, बस ये मतलब नहीं है माल गिराने का। यहाँ आपसे माल के बारे में जैसे कयामत में कहाँ से कमाया है वो पूछा जाएगा, कहाँ खर्च किया है वो भी पूछा जाएगा। तो कहाँ से आपने कमाई किया वो पूछा जाने वाला है, तो कहाँ कहाँ दिया है वो भी आपसे पूछा जाएगा। इसलिए जैसे हम कमाने में इंतहाई दिक्कत के साथ, हलाल और हराम की तमीज के साथ कमाने की कोशिश करते हैं, ऐसे ही हम देने में भी बाकायदा खूब तलाश करके, मेहनत करके हकदार तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे तो आपका सदका फित्र अदा होगा, वरना सिर्फ माल बर्बाद हो जाएगा। जी जी शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरा सवाल ये है कि आपने अभी कहा था वही एतिकाफ करना चाहिए जहां जुमा नमाज पढ़ाई जाती है, तो कश्मीर में ऐसा होता है कि महला होता है, एक महला होता है, तो वहां उसमें 25-20 घर रहते हैं, मगर वहां मस्जिद जुमा नमाज नहीं पढ़ाई जाती है, क्या वहां एतिकाफ करना जायज है? देखिए एतिकाफ ऐसी जगह करें आप जहां जुमा की नमाज होती है ना, क्योंकि अगर उस मस्जिद में आपने एतिकाफ किया जहां जुमा की नमाज नहीं होती, तो फिर आपको जुमा पढ़ने के लिए किसी और जगह जाना पड़ेगा। ये जो बाहर निकलने का जो मसला है, इस मसले से बचने के लिए उलमा ने ये फतवा दिया है कि जुमा वाले मस्जिद में ही नमाज इत्तेकाफ करें, या तो फिर वहीं पर जुमा अदा करें। जो आपके महल्ले की मस्जिद है वहां भी अगर 10-15 लोग जमा हो जाते हैं तो वहां भी आप जुमा की नमाज पढ़ सकते हैं। जी जनाब, मेरा और एक सवाल है शेख जी। जब हम बाजार जाते हैं तो हम वजू करके जाते हैं, क्या हमारा वजू उससे टूट जाता है? नहीं टूटता। बाजार में जाने से, इधर उधर देखने से वजू नहीं टूटता। जब तक कि वजू की तोड़ने वाली चीजें नहीं होती तब तक कि वजू नहीं टूटता है। और बाजार में जाते हुए वजू करना ये बहुत बड़ी बात है ना। आप हम घर में वजू कर रहे हैं, मस्जिद जाने के लिए वजू कर रहे हैं, ये तो है ही, लेकिन कोई शख्स बाजार में जाते हुए भी वजू का एहतमाम कर रहा है तो ये काबिले मुबारकबाद आदमी है। तो ऐसा आदमी फिर हर जगह वजू से रहेगा, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा हर जगह मस्जिद में, घर में, बाजार में, सफर में वजू से रहा करते थे। इससे नबी की सुन्नत पर भी अमल होगा और वजू का एहतमाम करने से सवाब भी मिलेगा। शेख मेरा क्वेश्चन था एतकाफ से जुमे की नमाज से क्या मतलब है एतकाफ का? जुमे की नमाज तो जमात के साथ होती है, वो हमारे जेंट्स के लिए होती है जो घर के जेंट्स होते हैं, गर्ल्स के लिए तो जुमे की नमाज होती नहीं है क्योंकि वो जमात से पढ़ती नहीं है। एतकाफ तो सिर्फ औरतों का ही नहीं है ना, मस्जिद में औरतों के साथ साथ मर्दों का भी तो एहतिकाफ है। जैसे किसी मस्जिद के अंदर जुमा की नमाज नहीं होती है वहां एहतिकाफ कर रहे हैं, कौन लोग कर रहे हैं एहतिकाफ? तो सिर्फ औरतें कर रही, ऐसा तो नहीं है ना, एहतिकाफ तो मर्द भी करते हैं। तो इन मर्दों पर भी जुमा की नमाज है, औरतों पर अगर जुमा फर्ज नहीं है तो कम से कम मर्दों पर तो जुमा की नमाज है ना, तो इन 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 मर्दों को कहाँ जाना पड़ेगा नमाज पढ़ने के लिए, दूसरी मस्जिद में? वो एक आम मसला है सबके लिए, वो खास औरतों के लिए नहीं है, ये सबके लिए वो मसला है। ओके ओके, जज़ाकअल्लाह। यानी औरत एतिकाफ कर ले सकती मस्जिद में, इसका मतलब है शेख मतलब, क्योंकि वो जुमा उस पे जो है फर्ज नहीं है ना। बिल्कुल कर सकती है ना, एक एक होता है एतिकाफ करने का जायज होना, यह अलग मसला है, लेकिन ज्यादा बेहतर उनके लिए वो जगह है जहाँ जुमा की नमाज भी होती है ताकि तमाम नमाजें बाजमात भी पढ़ते रहे। लेकिन अगर ऐसी मजबूरी है, मिसाल के तौर पर कि हमारे महलों में जगह जगह मस्जिदें हैं और एक बड़ी मस्जिद दूर में है और उसमें भीड़ ज्यादा होती है, उसी जगह जुमा होती है और वहाँ भीड़ ज्यादा रहती है, एतिकाफ करने वाले भी इतने ज्यादा होते हैं कि जगह नहीं रहती है, तो क्या अब बाकी लोग अपने इन मसाजिद में एतिकाफ कर सकते हैं? तो ऐसी सूरत में कर सकते हैं। जज़ाकअल्लाह खैर वाला। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।